हर किस्म की खुश्क बलगमी और काली खांसी, शदीद नज़ला, ज़ुकाम, बलगम का हल्क में घिरना, नाक, हल्क और फेफड़ों की सोजश की वजह से खांसी, खांसी और बलगम के साथ खून आना, खांसते खांसते होंठों, हाथ और पाँव का नीला हो जाना, सांस का फूल जाना। मौसमी खांसी आम खांसी में मुफीद व मुअस्सर अपनी दवाई के साथ मावन दवाई के तौर पर यूज़ कर सकते हैं।